वेलकम टू न्यू ब्लॉग गाइस। तो गाइस अभी हम ये पूरा बंदोबस्त कर देंगे नेट लगा के, ताकि बॉल उधर ना जा पाए। वो शीशे ब्रेक किए हमने 2 बारी, या उसका इंतजाम हो रहा है, इससे बॉल रुक जाएगी। तो गाइस नेट लग गया है जी, अभी हम क्रिकेट खेलने वाले हैं इधर। तो गाइस अभी चल रहा हूँ मैं अरमान के स्कूल, पेरेंट्स मीटिंग है वहाँ पे ना, तो मुझे जाना पड़ेगा। अरमान तो इधर ही रुकेगा, लेकिन तो फिर मैं जल्दी से जाके आता हूँ अभी स्कूल। तो गाइस वहाँ पे मैं कुछ रिकॉर्ड कर नहीं पाया पेरेंट्स मीटिंग। A few moments later. मीटिंग से मैं वापस आ गया, पर मैं रिकॉर्ड ही नहीं कर पाया वहाँ पे, मीटिंग के लिए गया था स्कूल। तो अभी मैं कर रहा हूँ लंच और अरमान और अक्ष खेल रहे हैं वीडियो गेम। अभी ये नेट लग गया है, बॉल नहीं जाएगी उस साइड। ये देखो गाइस कहाँ बैठा हुआ है, ये धूप में बॉल पकड़ रहा है। इसको बोला इधर मत जाओ।
ये आवाज़ सुन रहे हो गाइस? ओले गिर रहे हैं, ओले। खतरनाक मौसम, कोई गल नहीं। मेरी कार बाहर ही है यार, ओले गिर रहे हैं ऊपर से। मैन ये देखो भाई, पानी देखो कितना ज़्यादा आ रहा है। A few moments later. हवा चल रही है बड़ी ठंडी ठंडी है। तो गाइस अभी बैठे हैं यहाँ, ये देखो। हाँ तो गाइस अभी मौसम हो गया ठंडा ठंडा सा, कूल कूल। अब ये बच्चे लोग बोल रहे हैं खाएंगे समोसे, तो अभी चल रहे हैं हम शॉप पे। तो फिर अभी पहुंच गया हूँ मैं ये गांव वाली स्वीट शॉप पे।